अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, फिटफाट होंगे, खूब अच्छे से अपनों का और अपने बर्ड्स का ख्याल रख रहे होंगे। मैं हूं राव मोहम्मद रिजवान अत्तारी और आप देख रहे हैं बर्ड्स प्लेनेट पाकपतन। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जब हम कोई नई कॉलोनी नया सेटअप लगाते हैं तो वहाँ पे जब पेयर्स की एडजस्टमेंट होती है तो वो जब पेयरिंग करते हैं और ब्रीडिंग के लिए रेडी होते हैं तो हमें कैसे पता चलता है कि पेयर ब्रीड के लिए रेडी है या नहीं। तो उसके लिए कुछ सिम्टम्स हैं, वो आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि आपके बर्ड्स ब्रीड पे आ गए हैं। और तो उसमें फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो ये कि जब दो बर्ड्स आपस में इकट्ठे बैठने लगें और एक दूसरे की चूंच में चूंच मिलाएं तो इट मीन्स कि वो ब्रीडिंग पे आ गए हैं। और दूसरा ये देखें कि ये यहाँ पे एक मादी मटकी के अंदर है, मटकी के मुँह में बैठ के आपको नज़र आ रही है। तो जब मादी मटकी के अंदर जाने लगे तो उस वक़्त भी आपको समझ जाना चाहिए कि ये कंप्लीट पेयर है और इनका पेयर भी लग चुका है और ये मादी जो है ये ब्रीड पे भी आ गई है। जब कोई पेयर ब्रीड पे आता है तो वो ऐसे होता है कि सबसे पहले मेल मटकी के अंदर झांकता है, बाहर आ जाता है मेल, और फिर वो मादी को सिग्नल देता है कि मटकी के अंदर आ जाएं। तो उसके बाद मादी मटकी के अंदर कई बार आती है और बाहर निकल जाती है, कई बार ये इस तरह का प्रोसेस होता है। और उसके बाद फिर कुछ देर मटकी के अंदर मादी रहना स्टार्ट कर देती है और फिर वो उसमें 5 से 7 दिन के अंदर अंदर एग ले कर देती है, अगर वो मादी और वो नर जो है उसके साथ का वो दोनों फर्टाइल हों और उनमें कोई मतलब इशू ना हो, उनमें कोई प्रॉब्लम ना हो, तो वो ब्रीडिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। तो एक ये बात। दूसरी ये बात कि अब जैसे ये छोटी सी एक कॉलोनी है और इसका डोर काफ़ी मतलब छोटा है और इसके अंदर से जाया भी जा सकता है। जैसे ये जो आपको दरवाज़ा नज़र आ रहा है, इस दरवाज़े के अंदर इसको खोल के इसके अंदर भी जाया जा सकता है, लेकिन बार बार अंदर आने जाने से बर्ड्स डिस्टर्ब होते हैं, इसलिए ज़्यादा आने जाने से गुरेज करना चाहिए। हाँ, जब आपने इनकी सफाई करनी है तो उस वक्त आप इसके अंदर जा सकते हैं कोई, या आपने इनकी प्रोग्रेस चेक करनी है तो फिर आप बर्ड्स के केजेस के अंदर, कॉलोनीज़ के अंदर बार बार भी जा सकते हैं। तो ये अच्छा, तो फिर अगर बर्ड्स ने, जैसे कि ये मादी आप देख रहे हैं मटकी के आगे बैठी हुई है मटकी के मुँह में, तो हमें कैसे पता चलेगा कि ब्रीड पे आ गई है या नहीं। और मतलब ब्रीड पे तो आ गई है तो हमने पहले बात कर ली, अभी हमें कैसे पता चलेगा कि इसने अंडा दे दिया या नहीं दिया, बिना देखे कैसे पता चलाएं। तो जब मटकी के अंदर मादी काफ़ी देर गुजारने लग जाए तो इट मीन्स कि वो ब्रीड के लिए रेडी है और अंडा देने के लिए रेडी है। और जब वो 1 या 2 रात के वक्त मटकी में गुजारना शुरू कर दे तो इसका वाज़े मतलब ये है कि अब उसने अंडा दे दिया है। जब मटकी के अंदर रात को अपना वक्त गुजारना शुरू कर दे तो फिर ये तय होता है कि उसने मटकी के अंदर अंडा दे दिया है और अब इंशाल्लाह उसके बाद बाकी अंडे भी आ जाएंगे। तो ऐसे मौसम में जब वो अंडे देने के लिए रेडी हों तो आपको उनकी डाइट का ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। तो ऐसे वक्त में आपको बर्ड्स की डाइट का ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। उनको मतलब सूरजमुखी के बीज, भंग के बीज, खुर्तम, सनफ्लावर और बाजरा और बाकी सीड मिक्स जो है वो आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से और ज़्यादा मिकदार में देनी चाहिए। ख़ास तौर पे आप उनको उबले हुए अंडे, भीगी हुई गंदम और चावल ज़रूर दें, ताकि उनके जितने भी अंडे हैं वो सारे ही फर्टाइल हों। और कैल्शियम ब्लॉक आप उनके अंदर लाजमी रखें। तो अगर इन एहतियातों को अपनाएंगे तो आपके बर्ड्स भी उम्मीद है कि इंशाल्लाह ज़्यादा से ज़्यादा ब्रीड करेंगे और जल्दी ब्रीड करेंगे। तो ठीक है व्यूअर्स, उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और समझ भी आ गई होगी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो वीडियो पसंद आने के बाद वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करेंगे तो बेल आइकन आप होगा उसे ज़रूर प्रेस कीजिए, ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके और आप कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना कर पाएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दुआ में याद रखिए। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़।